Hello everyone, welcome to my YouTube channel, that is Learning Never Ends. In my previous video, I have discussed 2.1, 2.3 and 2.4 of chapter number 2 of class 7, that is fractions and decimals. In this video, I will explain exercise 2.5. Question number 1 is, which is greater? So the first part is 0.5 or 0.05. So 0.5 decimals ke left side mein to dono mein hi zero hai, decimal is here, so it is 5 and it is 0.5. So obviously 5 is greater than 0.5, so it is greater. Or you can write it like 0.5 divided by 10. It's like this, because 0.5 divided by 10 is 0.05, right? You can divide it like this. So whenever denominator is there, and then it will convert it into the less form. So here 0.5 is greater than 0.05. second part is 0.7 or 0.5. so again decimal is here, 7 or 5, which is greater? 7 is greater than 5, so it is 0.7 is greater than 0.5. now third part is 7 or 0.7. so again 7 is very much greater than 0.7, because 0.7 is also 0.1, 2, 3, 4, so it is like 0, and 0.7 is between the 0 and 1, right? So 7 is greater than 0.7. now you can do it yourself, the other parts of question number 1. Now the second question is, express as rupees using decimals. So 7 paisa, 1 paisa has 1 rupees has 100 paisa, so 7 paisa. So paise ko hume rupees mein convert karna hai, so it is rupees 7 by 100, right? So it is 0.07 rupees. You can write earlier or after, right? Before and after. Second one is 7 rupees 7 paisa. So 7 rupees is already in rupees, so 7 jo bhi hai wo plus 7 by 100, because 7 paisa, so 1 paisa has 1 by 100 rupees. So 7 plus 7 by 100, 7 by 100 is 0.07. so 7 plus 0.07, that is 7.07 rupees. Done. The second part is 7 rupees, sorry, third part is 77 rupees and 77 paisa. So 77 rupees means 77 plus 77 by 100, that is 0.77. so it's like 77.77 rupees. Okay. Fourth part is 50 paisa. 50 paisa means 50 by 100, that is 0 cancel out, that is 0.5. fifth part is 235 paisa. So 235 upon 100, that is 2.35 rupees. दो zeros हैं तो it means two decimals के बाद, two digits के बाद decimal लगेगा. three zero होती तो three digits के बाद, 532, तब यहाँ 0.235 होता, right? upon 1000. Now question number 3. Express 5 cm in meter and kilometer. So the first part is 5 cm. Centimeter ko meter mein convert karne ke liye 5 by 100, because in one meter there is 100 cm. So in 1 cm there is 1 by 100 meter. So 5 by 100.
दैट इज़ 0. हेयर टू जीरोज़ आ दे, सो टू डिजिट्स के बाद डेसिमल। हेयर वन डिजिट है तो एक डिजिट के लिए हम यहाँ ज़ीरो यूज़ कर रहे हैं, यहाँ ज़ीरो यूज़ नहीं करेंगे। द रीज़न इज़ 0.50 इज़ 0.5, देर इज़ नथिंग चेंज, राइट। सो 0.05 मीटर। नाउ 0.05 को हमें किस में कन्वर्ट करना है, मीटर को किलोमीटर में। सो 0.05 डिवाइडेड बाय 1000, बिकॉज 1 किलोमीटर हैज़ 1000 मीटर। सो इट इज़ 3 zeros आर देयर एंड 2 here, सो 5। सो 0.00005.0, हेयर 1, 2, 3, 4, 5, 5 digits के बाद क्या है हमारा, डेसिमल है, सो इट इज़ इन किलोमीटर। डन। सेकेंड क्वेश्चन, सेकेंड पार्ट, एक्सप्रेस 35 millimeter इन सेंटीमीटर, मीटर एंड किलोमीटर। सो 1 millimeter हैज़ 1000 meter, सो 35 by 10 इज सेंटीमीटर, दैट इज 3.5 centimeter। नाउ सेंटीमीटर को किस में कन्वर्ट करना है हमें, मीटर में, दैट इज 3.5 by 100, दैट इज 2 zeros आर देयर एंड 1 decimal इज हियर, सो 3, 5, 0, 1, 2, 3, दैट इज हियर मीटर। एंड देन 0.035 by 1000, इसको आप ऐसे भी लिख सकते हैं, 0.035 × 10^10, ये ऊपर जाएगा तो ये पावर माइनस में हो जाएगी, -3, राइट, इट इज़ इन किलोमीटर। डन। थर्ड क्वेश्चन इज कंप्लीटेड। नाउ क्वेश्चन नंबर 4, क्वेश्चन नंबर 4 इज एक्सप्रेस इट इन केजीज, केजीज में कन्वर्ट करना है, ग्राम्स में ऑलरेडी गिवन है। सो 200 ग्राम मीन्स 1 किलोग्राम हैज़ 1000 ग्राम, सो 1 ग्राम हैज़ 1/1000। सो 200 divided by 1000, 0 कैंसल आउट, सो 2/10, इट मीन्स इट हैज़ ओनली 1 zero। सो 1 zero मीन्स एक डिजिट के बाद डेसिमल, दैट इज़ 0.2, एक डिजिट है 2, उसके बाद डेसिमल है, राइट, उससे पहले डेसिमल है। सेकेंड वन इज 3470 ग्राम, सो 3470 divided by 1000, इट इज़ इन किलोग्राम, राइट। सो 0 कैंसल आउट, हेयर 2 zeros आ देयर, सो 2 decimal से पहले हमारा लग जाएगा, 2 digit से पहले डेसिमल, सो 3.47 किलोग्राम। नाउ फिफ्थ क्वेश्चन इज राइट द फॉलोइंग डेसिमल नंबर्स इन द एक्सपेंडेड फॉर्म। सो फर्स्ट पार्ट इज 20.03, सो यू कैन 20 + 3/100 ऐसे लिख सकते हैं इसको। डन। सेकेंड वन इज 2.03, सो 2 + 3/100, वाई 100 बिकॉज 2 digits के बाद इसमें डेसिमल है। नाउ सिक्स्थ क्वेश्चन, राइट द प्लेस वैल्यू ऑफ 2 इन द फॉलोइंग डेसिमल नंबर्स, ये आप कर सकते हैं 2 की प्लेस वैल्यू। सेवन्थ क्वेश्चन करती हूँ मैं डायरेक्ट। दिनेश वैन फ्रॉम प्लेस ए टू प्लेस बी एंड फ्रॉम देयर टू प्लेस सी, ए इज 7.5 किलोमीटर, ए टू बी की डिस्टेंस कितनी है 7.5 एंड बी इज 12.7 किलोमीटर फ्रॉम ए, फ्रॉम सी, इट इज सी, दिस इज, दिस पॉइंट इज ए, दिस इज 12.7 किलोमीटर, इट इज ऑल्सो इन किलोमीटर, 7.5 किलोमीटर। आर यू वैन फ्रॉम, सो ए टू बी एंड बी टू सी इज द डिस्टेंस ऑफ द दिनेश, तो दिनेश की डिस्टेंस कितनी हो गई 7.5 + 12.7, दैट इज 7 + 5, ट्वेंटी पॉइंट टू, राइट। नाउ आर यू वेंट फ्रॉम प्लेस ए टू प्लेस डी एंड फ्रॉम देयर टू प्लेस सी, दैट इज आर यू पहले ए से डी पर गया,
and from there to C, then C point. This is the distance. Here D is 9.3 kilometer from A. C is 11.8 kilometer. So Ayub ki distance kitni hogi? 9.3 plus 11.8. 21 पॉइंट सिंपली मैंने इनको ऐड किया राइट. हु ट्रेवल्ड मोर, सो हु ट्रेवल्ड मोर, दिनेश ट्रेवल्ड 20.2 किलोमीटर एंड आयुब ट्रेवल्ड 21.1 किलोमीटर. सो विच इज ग्रेटर? 21.1 किलोमीटर राइट. सो आयुब ट्रेवल ग्रेटर देन दिनेश. डन. नाउ एट क्वेश्चन. Shyama bought 5 kg 300 gram apples and 3 kg 250 gram mangoes. 300 gram and 5 kg apples and 3 kilogram. Language आप लिख लेंगे अपने अकॉर्डिंग. Mangoes. Sarala bought 4 kilogram and 800 gram oranges and 4 kilogram 150 gram bananas. So Sarala bought how many? 4 kilogram 800 gram oranges plus 4 kilogram 150 gram bananas. Who bought more fruit? तो दोनों को ऐड कर देंगे. इसमें इस केस में श्यामा bought fruits equal to 5 plus 3 8 kilogram and 300 gram and 250 gram, that is 550 gram of others, right? And Sarala bought fruits equal to 4 plus 4, that is 8 kilogram and 800 and 150, that is 950 gram. So here 8 kilogram are same. 550 and 950, who bought more fruits? Obviously 950 gram, right? So Sarala bought more fruits than Shyama. Done. And who bought more fruits? हो गया. और इस क्वेश्चन में पूछा नहीं है, अदरवाइज किसी क्वेश्चन में ये पूछते हैं कि कितना, तो इन दोनों को माइनस हो जाएगा. 8 किलोग्राम माइनस 8 किलोग्राम, दैट इज जीरो, नथिंग. नो 950 माइनस 550, दैट इज 300, राइट. नाउ नाइन्थ क्वेश्चन. हाउ मच लेस इज 28 किलोग्राम देन दिस? सो 42 माइनस 0.6 माइनस 28 किलोमीटर, इससे कितना लेस है? तो ऑब्वियसली माइनस कर देंगे. 42 माइनस 42.6, इसे मैं अच्छे से आपको डेसिमल्स का करना बता देती हूँ. 28 पॉइंट, यहाँ कुछ नहीं है तो ज़ीरो कर लो. माइनस ज़ीरो, सिक्स, डेसिमल हो गया. हेयर टू इज़ लेस दैन एट, सो कैरी. सो 12 माइनस 8, दैट इज़ 4. 3 माइनस 2, दैट इज़ 1. सो 14.6 किलोमीटर लेस दैन. सो 28 इज 14.6 किलोमीटर लेस देन दिस 42.6. होप यू हैव अंडरस्टैंड ऑल द थिंग्स. थैंक यू सो मच. एंड इफ यू हैव एनी क्वेरी देन यू कैन कमेंट ऑन माई चैनल. थैंक यू सो मच फॉर